तुन तनक तुन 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 तारा। हाय ओहो माशा, ओहो क्या बात है, चेक कर रहे हैं आप। आहा क्या बात है, मज़े आ रहे मज़े हैं चाचा चौधरी। आए आज है बाइक नाइट। क्या है? बाइक नाइट। आज बाइक नाइट है रॉयल ओक में, वहाँ जा रहा हूँ। भाईजान आज हमारे साथ नहीं है, वो फिर बिज़ी हो गए थोड़ा। आज यार धूप, सर्दी है, धूप निकली है। देख रहे हो ना आप लोगों को लग रहा होगा सर्दी होगी, ओ गर्मी होगी, नहीं आज सर्दी है यार। हवाएं वो देखो काले बादल। अब रास्ते में अगर बारिश हो गई ना, वेदर तो मैंने चेक किया था, बारिश तो नहीं लिखी हुई थी, लेकिन अब ओ सिग्नल खुल गया। चलो अंकिल चलें। अगर बारिश हो गई ना, मैं रोड पे बाइक नहीं चला पाऊँगा। मेरे पास ऐसा टायर है जो कि जो कि ठंडे वेदर में लेके नहीं निकल सकते, बारिश में तो दूर की बात है भैया। ज़रा वाइज़र बंद कर लें, अजीब सा लग रहा है। ओए होए सूरज मुंह पर आया हुआ है, सूरज मुंह पर आया हुआ है। शिट। बिल्कुल मुंह पे आया हुआ है। मुझे पता है मेरा वाइज़र काला है, लेकिन उसके ऊपर स्क्रैचेस भी आए हुए हैं। मैंने नया ऑर्डर करना है, तो स्क्रैचेस की वजह से पता है ये होता है कि भैया क्या होता है, हाँ स्क्रैचेस की वजह से ये होता है, धूप की जो शुआएं होती हैं ना वो सही दिखती नहीं है। मतलब धूप की शुआएं नहीं, मतलब शुआओं के थ्रू सही से दिखता नहीं है। ब्रेकें लगवा दी साले ने। मैं दूसरे गियर में हूँ, ये कब हुआ? ओह शिट। देखा गलतियाँ होती रहती हैं, भाषो नहीं ज़्यादा, चुप हो जाओ। आप बोल रहे होंगे हमेशा दूसरों की गलतियाँ निकालता रहता है, खुद को चलानी नहीं आती। ये चीज़ नहीं आती, कर लो जो करना है। लोग क्या कमेंट करेंगे, मैं खुद बोलता हूँ नहीं आती। हाँ कर लो जो करना है। ओके अल्लाह हाफिज़। लाइक करके जाना। वेट। अच्छा नहीं जा रहे? ओहो ये चीज़ नाइस। साइड दे हो जा, तेरा माइया आया। ए माइया हो जा के अन्नी मार दिया बच्चा। साइड से हो जा माइया। बड़ा मज़ा आया। कितना मज़ा आया? बड़ा वाला मज़ा आया। अच्छा जब भाईजान ये ब्लॉग देखेंगे ना, भाईजान ने बोलना है यार तुम कुछ ज़्यादा तेज़ नहीं जा रहे थे, आहिस्ता नहीं हो सकता था वो ये लेन के बाहर। अच्छा भाईजान बोलेंगे आहिस्ता नहीं हो सकता थे, मसला क्या तुम्हारा? तो मैं बोलूँगा आई एम सॉरी, भाईजान बोलेंगे ओके नो प्रॉब्लम। अस्सलाम वालेकुम।
55 वाला मोड़ है, 55 माइल्स पर आवर, और मैंने 100 पे लिया है। आप लोगों के सामने सबूत रखा है। इसको कहते हैं लेटाना। गाड़ियाँ भी मोड़ नहीं काट पा रही थी क्योंकि बाइक ने जो काट दिया। इसको कहते हैं 110 पे, इसको कहते हैं लेटाना। अब ये तो कोई मोड़ नहीं है। मेरे एग्जॉस्ट का क्या हाल हो रहा होगा। ओए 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 ओए, ये सुन रहे हो चीखें एग्जॉस्ट की। मज़ा आ गया। अब हम आराम आराम से बातें करेंगे क्योंकि मैं धसंडे आना। लगा लो ब्रेकें, लगा लो बेटा, स्टॉप साइन कर लो, तुम इधर स्टॉप कर लो, आगे तुम्हारे एक गाड़ी नहीं है। कमबख्त इंसान, तुम ना जलील बंदे हो बड़े। क्लच मैंने इसलिए दबाया, ये चेक कर रहा हूँ। पता है क्यों, क्या चेक कर रहा हूँ? क्लच को कुछ हुआ तो नहीं क्योंकि जब मैं रैप मैचिंग करता हूँ ना, मैं बहुत ही एग्रेसिव वाली रैप मैचिंग करता हूँ। गाड़ी आ रही, तेज आ रही, नहीं आ रही, ओके। शिट, पुलिस है, भागो इसकी माँ का। आजा पीछे, आजा, इंतजार कर रहा हूँ, आजा। अभी पता चल जाता है कौन शेर का बच्चा है। आजा। भाई चला लें, आपके पास अगर मर्सिडीज है तो अल्लाह ताला ने आपको किसी वजह से दिया है कि आप उसको तेज भी थोड़ा सा भगा लें। सर हेलो पे अंकिल, भाई ऐसे बंदे को तो ना मैं चलती बाइक से उतर के मारूं। दूसरे गियर में चले जाते हैं, दूसरे गियर में ले आए मुझे। मैं बंदा हूँ तीसरे गियर वाला, नहीं दूसरे में। अबे भाई तुम दोनों की आपस में दोस्ती हो गई है। वो पिज्जा वाला, वो पिज्जा वाले, दादी अम्मा मोड़, दादी अम्मा वाले मोड़ में आ जाओ। ए भाई ये कर लो क्यों नू पांडा। नो टर्न ऑन रेड, ले लो भाई, कुछ नहीं होता। मैं कह रहा हूँ ना। अबे रोनी भाई, आज ये जो मेरा स्पीडोमीटर है ना, ये माइल्स पर आवर में है, अगर आप गौर से देखेंगे। और असल में जो अगर कोई पाकिस्तानी देख रहा है तो अगर उसको लग रहा है कि मैं 70 भगा रहा हूँ 120 125 पे, तो ऐसा नहीं है। ये माइल्स पर आवर है। यहाँ पे जो 100 माइल्स पर आवर होता है, 100, वो पाकिस्तानी होता है 160 होता है। तो आज मैं 132 गया हूँ, 132 गया हूँ। तो उसका मतलब है कि मैं कितना गया हूँ, काफ़ी तेज़ गया हूँ। दैट्स इट, काफ़ी तेज़ गया हूँ भाई। इससे ज़्यादा अच्छी एक्सप्लेनेशन मैं नहीं देने वाला। ऐसे करने में जो मज़ा आता है ना, झोल मारने में। कराची याद आ जाता है यार, क्या करें भाई। कराची तो रगों में भरा हुआ है ना। फिर कराची की गलियों में 2 बोरियां पाई गई। ना मालूम अफराद ने बोला सलालीकुम। ओए होए खड्डा मारू, उस खड्डे में ओए व्यूज आएंगे। सब्सक्राइबर चाहिए, व्यूज छोड़ो। खड्डे में मारूंगा, आएंगे व्यूज के नहीं, बताओ। That's all that counts, right? Yep. Oh, everything's recorded today. Oh man, it's gonna be a good vlog. Yeah. I was doing like 140, 150 down, 75, all the way. Yeah, from
what you call that, Brownstown, dude? Yeah. Yeah, from I all know. over Damn, there. that's a fucking hike, Yep, bro. it was so Damn. good. It was 150 all the way. How long it take you? About 20, 30 minutes? Less than that. Really? Less than That less than ain't that. bad. Yeah.